Student, my name is Maheshkumar Singh. I am your derivative tutor. So, in today's lecture, I am going to cover differentiation and what are the things going to be covered in this chapter. So, this entire chapter will be covered in multiple lectures. So, today is our lecture 1. In lecture 1, we will more focus on rules and formula. So what are the formulas applicable in differentiation and what are the different rules which will apply with the help of formula. Okay, and apart from that, these are the additional things we are going to cover in this chapter. So this entire chapter constitute of formula, what are the different derivatives formula on different functions, what are the rules. What is my derivative of composite function is also known as a chain rule. The next, differentiation of inverse function. Then differentiation of implicit function. Implicit function means where my y and x are mixed and I cannot separate or segregate x and y into two different functions. So those functions are known as a implicit function. Next, how to differentiate logarithmic function. Then what is the differentiation of parametric function? Parametric function means other than y and x, there would be a third parameter which with the help of that we are going to see how derivative works. Next is geometrical meaning of differentiation. So this is nothing but a different type of geometric function work in derivative to fix the to solve the problem. So let's start with derivative. So I've already covered what all going to be completed in this chapter, and if you know all these things properly, so you can say yes, you know derivative completed. And derivative is one of the simplest chapter. There are many tricks to understand this chapter which will help you in completing this chapter. So let's move. We'll start with derivative. What is the derivative? So if you see here, it is if y equal to x, means there is some function fx against a y. So if I want to differentiate, what will be the derivative of this function? So whenever there is a question fx, you need to say let's y equal to fx, and then you will say differentiate with respect to x. So when you differentiate with respect to it, means you will apply d by dx against both the function. So this become dy by dx, this will become dfx by dx. Sometime you will also know, see, differentiation with respect to x is represented by y dash and f dash x. So if somewhere someone asks what is y dash or what is f dash or what is dy by dx or what is dfx by dx or y1, so all this mean they are asking you the derivative of all these functions. Clear? These are the just different these are the different way of writing the differentiation. Okay, so let's move to formula. So chalo formula pe jate hain. We'll see what are the different derivative formula. So the entire formula I have divided into different functions. So like my one of the function will be how to differentiate a constant, then how to differentiate a algebraic function. Then how to differentiate your trigonometry function, how to differentiate logarithmic function, how to differentiate exponential function, how to differentiate inverse function. If you know all these derivative of all these function, it means you know the formula. So you have completed the formula of derivative. So let's start with the formula for constant. So constant is nothing but if you don't see x or a y. For example, my function says let's y equal to fx, means
यहाँ पे मेरा वेरिएबल क्या है, y और x। अगर y और x मेरा वेरिएबल है और उसे डिफरेंशिएट करना है और किसी भी फंक्शन में y और x मिसिंग है तो उसे क्या कहेंगे हम लोग, कांस्टेंट। तो कांस्टेंट फॉर एग्जांपल लेट्स से k इज माय कांस्टेंट, तो उसका डेरिवेटिव क्या होगा, जीरो। तो हम लोग ये साइड में क्या लिख रहे हैं, फंक्शन जिसका डेरिवेटिव हमने राइट साइड में लिखा हुआ है, तो k का डेरिवेटिव इज जीरो। सिमिलरली वन क्या है, मेरा कांस्टेंट है, वहां पे x तो है नहीं, तो जब भी वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा, वन बाय टू होगा, थ्री बाय टू होगा, तो वहां पे भी x नहीं है तो उसका डेरिवेटिव क्या होगा, जीरो। सेम पे अल्फा होगा, अल्फा अल्फाबेट होगा लाइक ए बी सी डी, y और x नहीं है बट दूसरा अल्फाबेट है तो उसका डेरिवेटिव भी क्या होगा, जीरो। सपोज कभी कभी अल्फा देते हैं, बीटा, गामा, टीटा, कुछ भी देंगे उसका डेरिवेटिव जीरो होगा। सेम वे पाई भी क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है, वहां पे एक्स है नहीं इसलिए वो की वैल्यू भी जीरो। माइनस 13/8, माइनस हो, फ्रैक्शन हो, कुछ भी हो, एक्स इज मिसिंग, अगेन इट इज कांस्टेंट, सो जीरो। तो टिप के लिए मैंने क्या लिखा है, इफ डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू एक्स एंड एक्स इज मिसिंग फ्रॉम फंक्शन देन इट इज अ कांस्टेंट, एंड कांस्टेंट मीन्स उसकी डेरिवेटिव क्या होगी, कुछ नहीं, मतलब जीरो, नल वॉइड। ओके, सो ये था मेरा कांस्टेंट का डेरिवेटिव। नाउ नेक्स्ट विल सी अलजेब्रिक, अलजेब्रिक का डेरिवेटिव क्या होता है। तो सपोज फॉर एग्जांपल, नॉट एग्जांपल, ये मेरा फॉर्मूला है, एक्स पावर एन, एक्स पावर एन अगर मेरा फंक्शन है तो उसका डेरिवेटिव क्या होगा, सिंपली एन इंटू एक्स पावर एन माइनस वन। तो क्या किया मैंने, इस n को नीचे उतारा, क्या किया मैंने, इस n को नीचे उतारा, नीचे एक एक नीचे उतारा तो इधर कितना हो गया, कम एक हो गया, तो कितना हो गया, व्हेन आई ब्रॉट दिस n डाउन सो आई एम रिड्यूसिंग बाय वन, सो दैट्स वाई n इंटू एक्स पावर n माइनस वन। तो एक्स पावर n का डेरिवेटिव क्या याद रखोगे, n इंटू एक्स पावर n माइनस वन, जैसे जैसे पढ़ा रहा हूँ याद करने की भी कोशिश करो। तो इसके अलग अलग एग्जाम्पल्स मैंने लिखे हैं, ठीक है। जैसे पहला एग्जांपल क्या है, इसी की तरह है, वन अपॉन एक्स पावर एन, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, एक्स रेस टू माइनस एन, वन अपॉन एक्स रेस टू एन हो या एक्स रेस टू एन माइनस वन, दोनों का मीनिंग एक ही है। जब ये वैल्यू ऊपर जाती है तो उसका जो पावर होता है वो नेगेटिव हो जाता है, ओके। अगर ये पॉजिटिव है ऊपर जाने पर नेगेटिव, अगर नेगेटिव होती तो ऊपर जाने पर पॉजिटिव, तो उससे डेरिवेटिव क्या होगा, वैसे ये भी हो गया, ये एक एन, ये पावर मेरी नीचे आई तो माइनस एन हो गया, माइनस एन मतलब इसको एक नीचे लिया तो इधर क्या, माइनस वन। तो मीन्स इसका डेरिवेटिव क्या होना चाहिए, अगर मैं देखने जाऊं तो इसका डेरिवेटिव होना चाहिए माइनस एन एक्स रेस टू, मेरा फंक्शन पावर क्या है, इसमें एक माइनस करूंगा तो ये हो गया, जिसको मैंने सॉल्व करके उसका फाइनल वैल्यू ये बनती है, ये मेरी माइनस एन, ये इसमें से माइनस माइनस कॉमन आएगा तो क्या आएगा, माइनस ब्रैकेट में एन प्लस वन, और वो माइनस जैसे मैंने बोला नीचे जाने पे नेगेटिव है तो पॉजिटिव, पॉजिटिव है तो नेगेटिव, तो नीचे आने पे नेगेटिव क्या बन गई, एक्स रेस टू एन प्लस वन, क्लियर। तो ये और ये आपको प्रॉपरली याद रखनी है, ये दो याद हो गए तो आप कहीं पे भी अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट सिमिलरली एक्स, एक्स है ये, यहाँ पे कोई पावर नहीं है, मतलब इसकी पावर क्या हुई, वन हुई, तो वन सेम वे इधर वन आई तो इसमें से एक वन कम किया तो वन माइनस वन मतलब जीरो, तो ये क्या होगा, इसका बेसिकली अगर देखने जाओ तो यहाँ मेरी सॉरी वन आ गई और ऊपर से एक मैंने कम किया तो क्या होगा, ये तो इसकी वैल्यू क्या हुई, 1 इंटू एक्स पावर 0, एनीथिंग रेस टू 0 इज 1, तो 1 इंटू 1 क्या हो गई मेरी वैल्यू, फाइनल वैल्यू 1, तो x की डेरिवेटिव क्या होती है 1। सेम वे के एक्स, इसमें और इसमें अंतर क्या है, ये खाली कांस्टेंट नहीं है, ये सिर्फ कांस्टेंट है, इसमें x नहीं था इसलिए इसकी वैल्यू 0, बट यहाँ क्या है, k के साथ x है तो इसको मैं ऐसे के लिख सकता हूँ, तो k मेरी कांस्टेंट है उसको डेरिवेटिव करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ x को डेरिवेटिव करूंगा तो x की डेरिवेटिव कितनी हुई मेरी 1, तो 1 इंटू के कितना हो गया k,
क्लियर, सेम वे रूट, रूट क्या है, रूट को रूट एक्स क्या होता है, एक्स रेज टू वन बाय टू, एक्स रेज टू वन बाय टू मतलब कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करूंगा मैं, ये वाला अप्लाई करूंगा, मतलब एन कितनी हुई मेरी 1/2, तो इसका डेरिवेटिव कितना होगा 1/2 माइनस 1, क्लियर, तो 1/2 माइनस 1 करोगे कितना हो जाएगा, हाफ में से माइनस 1 हुआ तो कितना बचा, माइनस हाफ बचा, माइनस हाफ नीचे आने पे प्लस हाफ हो जाएगा, तो क्या होगी वैल्यू 1/2 रूट, क्लियर। सेम भी अगर डेरिवेटिव बोलते हैं एक्स इंटू रूट एक्स है तो उसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, एक्स पावर 3/2, कैसे हुआ, इसकी पावर हाफ है इसकी पावर 1 है, तो 1 प्लस हाफ कितना हो गया 3/2, इसकी डेरिवेटिव क्या होगी, सेम यही वाला अप्लाई होगा, क्या हो जाएगी 3/2 बाजू में आ गई यहाँ पे, और 3/2 में से माइनस 1, तो 3/2 में से 1 गया तो कितना बचा, हाफ बचा, हाफ बचा मतलब रूट एक्स, क्लियर। यहाँ तक हमने यहाँ तक कंप्लीट की। सिमिलरली अभी क्या है, जैसे ये रूट एक्स था, इधर मैंने 1/√x दिया, मतलब रूट कहाँ है, नीचे है था, रूट है मतलब नीचे क्या है, हाफ है, ऊपर गया तो प्लस हाफ का माइनस हाफ हो गया, सेम वे माइनस हाफ इधर आएगी तो माइनस 1/2 माइनस, और इधर मैंने क्या किया, एक काम किया तो 1 आ जाएगा, तो 1 माइनस 1/2 एक्स रेज टू माइनस 1/2 माइनस 1 कितना हो जाएगा, इसका डेरिवेटिव 1 माइनस 1/2 एक्स पावर 3/2 या फिर इसको, क्लियर, ये समझा, नहीं समझा तो मैं ऑफिस से यहाँ पे करके दिखाता हूँ आपको, क्या हो जाएगा इसका डेरिवेटिव 1/2 का माइनस 1/2 का माइनस 1/2 नीचे आ गई, ये मेरा एक्स पावर कितना था 1 माइनस 1/2, उसमें से एक कम करोगे तो टोटल कितना हो गया माइनस 1/2 माइनस 1 कितना हो जाएगा माइनस 3/2, जैसे नेगेटिव है नीचे आएगी तो डिनोमिनेटर में पॉजिटिव हो जाएगी, तो कैसे कितना हो गया ये 3/2, क्लियर, जैसे मैंने कहा ये हो गया 3/2 को मैं एक्स रूट एक्स भी लिख सकता हूँ, क्लियर। चलो अभी यहाँ का